हेलो दोस्तों, सभी का राधे राधे, सभी का स्वागत है एक नए ब्लॉग में। बहुत आंधी तूफान आने के कारण ब्लॉग नहीं बना पाए, तो अभी आपको दिखाते हैं आंधी तूफान से हुआ किस तरह मंदिर में नुकसान। तो ये देखिए, आंधी तूफान के कारण बारिश से मंदिर में पानी भर गया है। और देखिए, मंदिर में पेड़ भी बहुत टूट चुके हैं। ये देखिए, दिख रहा होगा, सब पानी भरा है चारों ओर। अभी पास आपको दिखाते हैं, देखिए कितना बड़ा पेड़ टूट चुका है मंदिर में। और आपको पास से दिखाते हैं, देखिए कितना पानी भरा है चारों ओर मंदिर में। ये देखिए, सभी पर्रे मर्रे सभी उड़ चुके हैं। ये देखिए कितना कच्चड़ हो चुका है। और ये देखिए, मंदिर भी टूट चुका है पेड़ गिरने के कारण। तो आगे ब्लॉग में देखिए, ये बाहर से मंदिर दिखता है कुछ ऐसा, इस पर भी पेड़ गिर पड़ा है, जिसे महादेव ने अपने ऊपर रख लिया है। और ये हमारे गांव का थोड़ा सा दृश्य हमारे गली का। ये देखिए, पूरा पेड़ गिर चुका है मंदिर के ऊपर। बहुत बड़ा नुकसान हो चुका है। देखिए कितना बड़ा पेड़ गिरा हुआ है, आप देख सकते हैं। फिर भी मंदिर सही सलामत है, महादेव की कृपा से। तो सभी भाई, वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सभी को राधे राधे। तो सही भाई, ऐसे ही ब्लॉग में सपोर्ट करें। और ब्लॉग कैसा लगा है, सही भाई लोग कमेंट में ज़रूर बताएं। सभी को हर हर महादेव।